हम और आप इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं उस खुदाए पाक के नाम से कि जिसके कब्ज़े में हमारी जान है, जो मालिक है अर्श और फर्श का, इस दुनिया का, हर ज़र्रे का, हर चट्टानों का, हर जान जिन और इंसान का, इस कायनात की हर एक चीज़ का जो माबूद है। आइए हम इस बज़्म का आगाज़ उसी रब्बुल आलमीन के कलाम पाक से इस बज़्म का आगाज़ करते हैं। और इस कुरान पाक की तिलावत के लिए मैं क़ारी तौसीफ साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आए और तिलावत कुरान पाक करे। गालिब का है ना मीर ना जौहर का दोस्तो, गालिब का है ना मीर ना जौहर का दोस्तो, ऐबों से पाक सिर्फ खुदा का कलाम है। जनाब क़ारी तौसीफ साहब माइक पर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा हाज़िहिल हयातुद दुन्या इल्ला लहवुन व लइब व इन्नद दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यअलमून फ़इज़ा रकिबू फ़िल फ़ुल्कि दअवु अल्लाह मुख़्लिसीन लहुद्दीन फ़लम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि इज़ा हुम युश्रिकून फ़इज़ा रकिबू फ़िल फ़ुल्कि दअवु अल्लाह मुख़्लिसीन लहुद्दीन फ़लम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि इज़ा हुम युश्रिकून लियकफ़ुरू बिमा आतैनाहुम वलियतमत्तऊ फसौफ़ यअलमून अवलम यरौ अन्ना जअलना हरमन आमिना वयुतख़त्तफ़ु अन्नासु मिन हौलिहिम अफ़बिल्बातिल युमिनून वबिनिअमतिल्लाहि यकफ़ुरून वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिल्हक़्क़ि लम्मा जाअह अलैस फ़ी जहन्नम मथवल लिलकाफ़िरीन वल्लज़ीन जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।